प्री एम्प का यूज नहीं किया है, ताकि मैं आपको एक नॉर्मल बता सकूं कि बिना प्री एम्प यूज करे साउंड क्वालिटी एम्पलीफायर से कैसे निकलता है। दोस्तों आपने साउंड क्वालिटी को सुन लिया होगा कि बिना प्री एम्प यूज करे साउंड क्वालिटी कैसी आती है। अब मैं आपको प्री एम्प यूज करके साउंड क्वालिटी सुनाने वाला हूं। और दोस्तों इस प्री एम्प में बिल्कुल भी नॉइस नहीं है, 0% नॉइस आ रहा है।